क्या आपको पता है हम यॉर्निंग क्यों करते हैं, यानी कि हमें उबासी क्यों आती है? तो इसके कुछ रीजन है। सबसे पहला रीजन, जब हम यॉर्निंग करते हैं तो हमारे बॉडी के अंदर ठंडी हवा जाती है, और जब ठंडी हवा जाती है तो हमारे ब्लड सर्कुलेशन की स्पीड बढ़ जाती है, तो जिसके कारण हमारे ब्रेन को थोड़ा कूलिंग इफेक्ट मिलता है। दूसरा पॉइंट ये होता है कि जब हम यॉर्निंग करते हैं तो हमारा ब्रेन थोड़ा अलर्ट हो जाता है। तीसरा ये होता है कि जब ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है तो हमारा ऑक्सीजन का फ्लो भी हमारे ब्रेन के पास बढ़ जाता है। और चौथा पॉइंट ये होता है कि जब हम किसी दूसरे व्यक्ति को यौन करते हुए उबासी लेते हुए देखते हैं तब भी हमें उबासी आ जाती है। तो याद रखिएगा, ब्रेन के अंदर ऑक्सीजन पहुंचाने के लिए, कूलिंग इफेक्ट के लिए, और कभी कभी दूसरों को देखकर हमें उबासी आ जाती है।